एक छोटा सा पप्पी था जिसका नाम टॉमी था। एक बूढ़ी औरत ने उसे बिल्कुल इंसान की तरह पाला। उसे कपड़े पहनाती, थाली में खाना खिलाती और वो अपनी माँ को अम्मा कहता। हर सुबह टॉमी अम्मा के पैर छूता, ठीक एक बेटे की तरह। लेकिन गरीबी और बुढ़ापा अम्मा को कमजोर कर रहे थे। एक दिन अम्मा हमेशा के लिए सो गईं। टॉमी ने पूरा दिन उनके पास बैठकर बिताया। आज भी वो गली के कोने में अम्मा की तस्वीर के सामने बैठा रहता है, बस एक ही शब्द कहता हुआ, अम्मा। अगर आप इस बूढ़ी औरत की कहानी से भावुक हुए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें।